एक बरगद के पेड़ पर मीना नाम की एक छोटी चिड़िया रहती थी और हर दिन थोड़ा थोड़ा करके दाना जमा करती थी। उसी पेड़ पर एक गोलू नाम की गिलहरी रहती थी जो बहुत लालची थी। लालच में आकर वह फौरन घोंसले की तरफ दौड़ी। सब्सक्राइब कर देना। लेकिन जैसे ही गोलू ने घोंसले में मुंह डाला, मीना ने फौरन आकर अपनी नुकीली चोंच से गोलू की पूंछ पर वार किया। गोलू दर्द से चीखती हुई भागी और सारा दाना नीचे गिर गया। सब्सक्राइब कर देना। जब गोलू दूर बैठी रो रही थी, तब मीना ने सारा दाना फिर से घोंसले में जमा कर लिया।